डोड़ों बंदर और शेरू का दोस्ताना सफर। गहरे जंगल में एक ऊंचे पेड़ पर रहता था डोड़ों, एक नटखट लेकिन समझदार बंदर। वह दिन भर पेड़ों पर झूलता, फल खाता और सब जानवरों को हंसाता। एक दिन जब डोड़ों आम के पेड़ पर झूला झूल रहा था, उसने झाड़ियों में किसी के रोने की आवाज सुनी। मम्मा, मम्मा। डोड़ों नीचे उतरा और देखा, झाड़ी में एक छोटा सा शेर का बच्चा बैठा था। उसका नाम था शेरू। शेरू रोते हुए बोला, मैं अपनी मां से बिछड़ गया हूं। वह शिकार पर गई थी, लेकिन वापस नहीं आई। डोड़ो बोला, डरो मत दोस्त, जब तक तुम्हारी मां नहीं मिलती, तुम मेरे साथ रहो। डोड़ो ने शेरू को खाना दिया, अपने घर ले गया और पेड़ के कोने में नरम पत्तों का बिस्तर बना दिया। अगले कुछ दिनों में डोड़ों और शेरू की दोस्ती गहरी हो गई। शेरू बहुत प्यारा था, लेकिन कभी कभी जंगल के कुछ जानवर उसे देखकर डर जाते। भालू, लोमड़ी, हिरण सब कहते, ये तो शेर का बच्चा है, बड़ा होकर हमें खा जाएगा। डोड़ों सबको समझाता, शेरू हमारा दोस्त है, वह किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। पर फिर भी कुछ जानवर उससे दूर रहते। एक रात जंगल में इंसानों का झुंड आया। शिकारी जो जानवरों को पिंजरे में बंद करके शहर ले जाते थे। उन्होंने जाल बिछाया और आवाजें निकालने लगे। शेरू डर गया, लेकिन डोड़ों ने कहा, हमें सबको बचाना होगा। डोड़ों तुरंत पेड़ों से कूदकर भालू, हाथी, हिरण और पक्षियों को जगाने लगा। शेरू ने अपनी जोरदार दहाड़ से सब जानवरों को सतर्क किया। सबने मिलकर शिकारी को भगाने के लिए योजना बनाई। हाथी ने पेड़ों को हिलाया, बंदरों ने पत्थर फेंके और शेरू ने अपनी दहाड़ से सबको डरा दिया। शिकारी डरकर भाग गए। अगली सुबह शेरू की मां, शेरनी रानी, लौटी। उसने देखा कि उसका बेटा सुरक्षित है और पूरे जंगल में उसकी बहादुरी की बातें हो रही हैं। वह डोड़ों के पास आई और बोली, तुमने मेरे बेटे की जान बचाई, उसे प्यार दिया, दोस्ती की। तुम मेरे लिए परिवार जैसे हो। शेरू बोला, मां, डोड़ों सिर्फ मेरा दोस्त नहीं, मेरा भाई है। उस दिन से जंगल में कोई किसी से डरता नहीं था। सबने सीखा कि जाति, ताकत या रूप से नहीं, बल्कि दिल से दोस्त बनाए जाते हैं। सच्चा दोस्त वह है जो बुरे वक्त में साथ खड़ा रहे। डर, भेदभाव और शक को दोस्ती से हराया जा सकता है। मिलकर रहना, एक दूसरे की मदद करना ही असली ताकत है। Please like or subscribe Karen. डोड़ों बंदर और शेरू का दोस्ताना सफर। गहरे जंगल में एक ऊंचे पेड़ पर रहता था डोड़ों, एक नटखट लेकिन समझदार बंदर। वह दिन भर पेड़ों पर झूलता, फल खाता और सब जानवरों को हंसाता। एक दिन जब डोड़ों आम के पेड़ पर झूला झूल रहा था, उसने झाड़ियों में किसी के रोने की आवाज सुनी। मम्मा, मम्मा। डोड़ों नीचे उतरा और देखा, झाड़ी में एक छोटा सा शेर का बच्चा बैठा था। उसका नाम था शेरू। शेरू रोते हुए बोला, मैं अपनी मां से बिछड़ गया हूं। वह शिकार पर गई थी, लेकिन वापस नहीं आई। डोड़ों बोला, डरो मत दोस्त, जब तक तुम्हारी मां नहीं मिलती, तुम मेरे साथ रहो। डोड़ों ने शेरू को खाना दिया, अपने घर ले गया और पेड़ के कोने में नरम पत्तों का बिस्तर बना दिया। अगले कुछ दिनों में डोड़ों और शेरू की दोस्ती गहरी हो गई। शेरू बहुत प्यारा था, लेकिन कभी कभी जंगल के कुछ जानवर उसे देखकर डर जाते। भालू, लोमड़ी, हिरण सब कहते, ये तो शेर का बच्चा है, बड़ा होकर हमें खा जाएगा। डोड़ों सबको समझाता, शेरू हमारा दोस्त है, वह किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। पर फिर भी कुछ जानवर उससे दूर रहते। एक रात जंगल में इंसानों का झुंड आया। शिकारी जो जानवरों को पिंजरे में बंद करके शहर ले जाते थे। उन्होंने जाल बिछाया और आवाजें निकालने लगे। शेरू डर गया, लेकिन डोड़ों ने कहा, हमें सबको बचाना होगा। डोड़ों तुरंत पेड़ों से कूदकर भालू, हाथी, हिरण और पक्षियों को जगाने लगा। शेरू ने अपनी जोरदार दहाड़ से सब जानवरों को सतर्क किया। सबने मिलकर शिकारी को भगाने के लिए योजना बनाई। हाथी ने पेड़ों को हिलाया, बंदरों ने पत्थर फेंके और शेरू ने अपनी दहाड़ से सबको डरा दिया। शिकारी डरकर भाग गए। अगली सुबह शेरू की मां, शेरनी रानी, लौटी। उसने देखा कि उसका बेटा सुरक्षित है और पूरे जंगल में उसकी बहादुरी की बातें हो रही हैं। वह डोड़ों के पास आई और बोली,
तुमने मेरे बेटे की जान बचाई, उसे प्यार दिया, दोस्ती की। तुम मेरे लिए परिवार जैसे हो। शेरू बोला। मां, डोडो सिर्फ मेरा दोस्त नहीं, मेरा भाई है। उस दिन से जंगल में कोई किसी से डरता नहीं था। सबने सीखा कि जाति, ताकत या रूप से नहीं, बल्कि दिल से दोस्त बनाए जाते हैं। सच्चा दोस्त वह है जो बुरे वक्त में साथ खड़ा रहे। डर, भेदभाव और शक को दोस्ती से हराया जा सकता है। मिलकर रहना, एक दूसरे की मदद करना ही असली ताकत है। Please like or subscribe Karen.